how are you? I hope you all are doing great today. So, I am with you, Miss Renu Rathi, और आज हम अपनी नॉलेज को और ज़्यादा इंक्रीज करने वाले हैं स्टूडेंट्स अपने जनरल नॉलेज मतलब जीके के माध्यम से। आज हम बहुत कुछ जानेंगे जिससे बढ़ेगी हमारी नॉलेज। हम जानेंगे देश दुनिया के बारे में, एनिमल्स, बर्ड्स, एनवायरनमेंट, प्लांट्स, फ्रूट्स, फ्लावर्स, वेजिटेबल्स एंड हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में। लेट्स स्टार्ट। आवर चैप्टर नेम इज वर्ल्ड ऑफ बर्ड्स। वर्ल्ड ऑफ बर्ड्स के बारे में बच्चों हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। नाउ लेट्स स्टार्ट। A bird has two wings and two legs and is covered with feathers. Our world has a large number of colorful and attractive birds. Recognize the following birds and name them. Take help from the help box. हमें क्या बोला गया बच्चों कि बर्ड्स जो होते हैं उनकी दो विंग्स होती हैं, दो लेग्स होते हैं और वो फेदर से कवर होते हैं। अब बच्चों हमारे पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे हम जो है कलरफुल अट्रैक्टिव बर्ड्स जो है उन्हें हम देखते हैं। अब आपको क्या करना है बच्चों, इन बर्ड्स को रिकॉग्नाइज करना है और उनके नेम आपको यहाँ पे लिखने हैं। नाउ लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट वन स्टूडेंट्स। It is a black and white bird. It lives in Antarctic. It cannot fly but uses its wing for swimming. हमें क्या बोला गया बच्चों, ये ब्लैक एंड व्हाइट बर्ड है, ये एंटार्क्टिक में रहता है और ये उड़ नहीं सकता लेकिन ये अपनी विंग्स से स्विमिंग करता है। So which one is it? Very good students. Penguin. Next one is. It is the largest living bird found in Africa. It cannot fly but its speed is running is remarkable. हम बोलेंगे बच्चों ये जो है लार्जेस्ट लिविंग बर्ड है अफ्रीका का, ये जो है फ्लाई नहीं कर सकता लेकिन ये बच्चों इसकी जो स्पीड है वो बहुत ज्यादा रिमार्केबल है। सो दिस वन इज वेरी गुड स्टूडेंट्स, ऑस्ट्रिच। नेक्स्ट वन इज It is a large colorful pheasant found mainly in Asia. It is also the national bird of India. हमें क्या बोलेंगे बच्चों, ये जो है हमारा लार्जेस्ट कलरफुल जो है फेजेंट है जो हमारा एशिया में पाया जाता है और ये हमारा बच्चों क्या है नेशनल बर्ड भी है इंडिया का। सो दिस वन इज वेरी गुड स्टूडेंट्स, पिकॉक। Now let's look at the next one. It is a Southeast Asian bird with dark feathers. It is capable of copying human speech. हमें क्या बोला गया है बच्चों कि ये हमारा साउथ ईस्ट एशियन बर्ड है जिसमें हमारे फेदर्स जो है डार्क होते हैं इसके और ये बच्चों जो है ह्यूमन स्पीच को कॉपी करने की इसमें कैपेबिलिटी होती है। सो दिस वन इज माइनर स्टूडेंट्स। Next one is it is a large long winged sea bird. It has a remarkable power of flight. हमें क्या बोला गया बच्चों, ये हमारा large long winged sea bird है और इसमें बच्चों remarkable power of flight होती है। So this one is very good students, albatross. Now let's look at the next one students. It lives on or near water. Its legs are short and feet are webbed. It has a wide beak for their eggs or मीट। अब क्या बोला गया बच्चों कि ये जो है हमारा जो है नियर वाटर रहता है, इसकी लेग्स जो है बच्चों वो शॉर्ट होती हैं एंड फीट इसके वेबल्ड होते हैं। इसकी बीक जो होती है बच्चों, चोंच जो होती है वो बहुत चौड़ी होती है एंड इसमें बहुत सारी स्पीशीज होती हैं। कुछ बच्चों जो है वो एग्स होती हैं और कुछ क्या होते हैं विच आर केप्ट फॉर देयर मीट। सो दिस वन इज वेरी गुड स्टूडेंट्स, डक। Now I hope you have understood this chapter pretty well students. You just have to practice this exercise questions and revise it again.